Hi everyone, this side Unfiltered Bumblebee and welcome to our painting session. Today randomly while scrolling the Pinterest I found this and the moment I saw this I knew I'm going to recreate this. So let's get started. Starting by painting the background light blue, while drawing let me tell you a short story. कहानी है शिव और शक्ति की, जहाँ एक तरफ है शांत समुद्र जैसे महादेव और दूसरी तरफ है प्रेम और शक्ति की मूर्त पार्वती जी। शिव और शक्ति दोनों अलग-अलग शक्तियां होते हुए भी एक ही तत्व के दो रूप हैं। कहा जाता है देवी पार्वती ने महादेव को प्राप्त करने के लिए जन्मों जन्मों तक तपस्या की थी। महादेव को पाने के लिए उन्होंने अपने सुख, आराम सब त्याग दिए गए। अब मैं बना रही हूँ माता पार्वती के कोमल चरण। कहते हैं माता के पैर सिर्फ भक्ति का प्रतीक नहीं बल्कि उनकी दया और ममता का भी दर्पण होते हैं। देखो ये हल्का सा कर्व, जैसे उनके नरम पाँव धरती को आशीर्वाद दे रहे हो। As for now, I'm adding the details, so keeping it slow and that's it. We are done with Mata Parvati's charan and let's move forward to Mahadev's hand. ये हाथ सिर्फ एक हाथ नहीं, ये शक्ति का संरक्षक है, पर साथ ही बहुत ही नरम और प्रेम से भरा हुआ है। एक ऐसा हाथ जो एक पल में समुद्र को शांत कर दे और दूसरे ही पल में तांडव से पूरे ब्रह्मांड को हिला दे। उनके हाथ में वो शक्ति है जो पाप को मिटा सकती है, जो शांति ला सकती है और सृष्टि को रच और तबाह दोनों कर सकती है। महादेव जो सृष्टि का अंतिम सत्य है, महादेव जो विराग का एक रूप है जिन्हें दुनिया की मोह माया से कुछ लेना देना नहीं। फिर भी जब उन्होंने माता पार्वती जी का प्रेम देखा, उनका समर्पण देखा, उनका त्याग देखा, तो वो भी इस प्रेम के आगे झुक ही गए। उनका हाथ यहाँ माता पार्वती के पैरों के पास सिर्फ स्पर्श का नहीं बल्कि अपार प्रेम और समर्पण का प्रतीक है। उनका हाथ माता के चरणों के पास ये दर्शाता है कि शक्ति बिना शिव अधूरे हैं और शिव बिना शक्ति। अब आपने नोटिस किया होगा कि महादेव के हाथों में कुछ फूल हैं। फूल का अर्थ सिर्फ सुंदरता नहीं है, ये एक प्रथा है, एक अर्पण का प्रतीक होते हैं। ये फूल जैसे कह रहे हो कि मेरा सब कुछ अब आपका है। मुझे लगता है फूल महादेव के प्रेम की कोमलता को दर्शाते हैं। That's it for sketching part. Subscribe for part 2.